प्यारे दोस्तों, आपको इस तरह एक्स लेटर लिखना है। फिर यहाँ से ऐसे उठाइए, इसको भी यूँ मिला दीजिएगा। इस लाइन को थोड़ा सा बढ़ा दीजिए, यहाँ से भी बढ़ाइएगा। फिर इधर से ऐसे मिलाएंगे, यहाँ पर मिला दीजिए। इसको ऐसे नीचे ले जाइएगा और इधर ऐसे मिला देंगे। मिलाने के बाद दोस्तों यहाँ से आप ऐसे ऊपर उठाइए और इधर से आपको इसका चोंच बनाना है। इधर आई बनाइएगा। आई बनाने के बाद यहाँ से लाइन ड्रॉ करिए और इधर से ऐसे डबल कर दीजिएगा। यहाँ पर भी ऐसे कर दीजिए और इधर आपको इसका लेग बनाते हुए यहाँ से ऐसे बढ़ा देना होगा।